नमस्कार दोस्तों, विष्णु डॉट टेक चैनल में आपका स्वागत है। तो आज की वीडियो में हम बताने वाले दोस्तों कि आपके घर में जो पंखा रहता है दोस्तों, वो क्या आपको कचर कचर ऐसा आवाज़ देता है, तो उसका क्या प्रॉब्लम रहता है। पंखे का साउंड बहुत ही ज़्यादा आ रहा है, तो उसकी क्या वजह रहती है दोस्तों। खाली बेरिंग जाने की वजह से ही हमारा पंखा ख़राब होता है क्या, नहीं तो जो और भी कुछ वजह रहती है दोस्तों, उसकी वजह से हमारा पंखा जो आवाज़ देने लगता है। तो उसकी सही सही क्या नॉलेज है वो मैं आज की वीडियो में बताने वाला। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए दोस्तों। तो चलिए, हमारे पास है ये पंखा, यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों। ये हाथ से घुमाने से, यहाँ पे देख सकते हैं, हाथ से घुमाने से कुछ भी आवाज़ नहीं देता है, देख सकते हैं। और जब हम इस पर लाइन लगाते हैं तो लाइन लगाने के बाद एकदम ज़ोर से आवाज़ देता है। तो चलिए, इसका प्रॉब्लम क्या है तो हम आज की वीडियो में बताने वाले हैं। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम हमारे फ़ैन को क्या करते हैं, खोलते हैं कि देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो चलिए दोस्तों, अभी हमने फ़ैन ओपन कर दिया है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं हमने फ़ैन ओपन कर दिया है। दोस्तों, बेरिंग भी बहुत अच्छी है, बेरिंग में ग्रीस पूरा ग्रीस है। लेकिन क्या हो गया है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो हमारी सापट है दोस्तों, वो सापट कट गई है। यहाँ पे देख सकते हैं आप ध्यान से, ये सापट कट गई है। इसी वजह से क्या हो रहा है दोस्तों, जो हमारा फ़ैन है वो फ़ैन में आवाज़ आ रही है। यहाँ पे देख सकते हैं, इसमें जो रिंग रहती है दोस्तों, ये रिंग और जो रोटर रहता है, ये रोटर में बहुत छोटा मामूली mm का गैप रहता है। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, आधे mm का भी गैप नहीं रहता, बहुत कम गैप रहता है। तो क्या होता है दोस्तों, जब ये सापट हमारी घिस जाती है और हमारी बेरिंग जो है इसमें ईजी तरीके से बैठ जाती है दोस्तों। और ये ईजी तरीके से बैठने से क्या होता है, जो हमारा ये रोटर है इसमें घिस जाता है दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए दोस्तों, अंदर रोटर घिसा हुआ है, देख सकते हैं, रोटर घिस जाता है। उससे क्या होता है दोस्तों, हमारा फ़ैन आवाज़ देने लगता है। तो क्या करेंगे दोस्तों, इसके लिए उपाय क्या है, तो मैं ये उपाय बताने वाला हूँ। तो चलिए, तो क्या करना है दोस्तों, इसके लिए हमें ये बेरिंग जो है, बेरिंग थोड़ी ऊपर उठा लेनी है। क्या करना है, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ तक ही हमारा जो सापट है यहाँ तक ही घिसा है दोस्तों, नीचे नहीं घिसा है, यहाँ तक ही घिसा है। तो हम क्या करेंगे दोस्तों, जो हमारे ये बेरिंग है, ये बेरिंग को थोड़ा ऊपर उठा लेंगे दोस्तों। तो कैसे उठाते हैं वो भी दिखाने वाले। चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम क्या करेंगे दोस्तों, इस बेरिंग को निकाल लेंगे। बेरिंग को निकालना है दोस्तों हमें, तो बेरिंग को बाहर निकालेंगे पहले। इस तरीके से बेरिंग को बाहर निकालते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इस तरीके से बेरिंग बाहर निकलती है, यहाँ पे देख सकते हैं। बेरिंग बाहर निकाल दी है हमने। अब क्या करेंगे दोस्तों, बेरिंग अच्छी इसमें ग्रीस है, देख सकते हैं यहाँ पे। तो क्या करना है दोस्तों, हमें एक वायर का टुकड़ा लेना है, ऐसा एक वायर का टुकड़ा लेना है और ऐसे रिंग बना लेनी है दोस्तों, रिंग। तो देख सकते हैं दोस्तों, हमने एक वायर का टुकड़ा लिया था और उसे एक रिंग के शेप में ऐसे लगा दिया है। अब करेंगे दोस्तों, इस पर बेरिंग हम इंस्टॉल करेंगे। इस पर बेरिंग धीरे धीरे ऐसे हल्के हाथ से इसको लगाएंगे। तो अब देख सकते हैं दोस्तों, हमारी बेरिंग जो है थोड़ी ऊपर आ चुकी है। अब करेंगे दोस्तों, हम इसको फ़ैन को इंस्टॉल करेंगे और आपको दिखाएंगे कि इसमें फ़ैन का आवाज़ आता है या नहीं आता। तो फाइनली हमने फ़ैन फिट कर दिया है, तो देखेंगे इसका आवाज़ आता है क्या। देखिए दोस्तों, अभी फ़िलहाल तो इसमें आवाज़ नहीं आ रहा है, लेकिन लाइन लगाने के बाद देखेंगे कि इसमें आवाज़ आता है या आवाज़ नहीं आता। तो चलो, तो देखिए दोस्तों, फाइनली हम फ़ैन चेक करने वाले। अभी देख सकते हैं दोस्तों, कोई भी फ़ैन में आवाज़ नहीं आ रहा है। तो कैसी लगी दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। चलो, मिलती है अगली वीडियो में।